YouTube चैनल पर जैसे HD क्वालिटी में वीडियो अपलोड करना ज़रूरी है, इसी तरह आपकी वीडियो में साउंड इफेक्ट भी काम करते हैं। बिल्कुल दोस्तों, अगर आप अपनी वीडियो की परफॉर्मेंस अच्छा लेना चाहते हैं तो आपकी वीडियो में साउंड इफेक्ट ऐड होना बहुत ज़रूरी है। साउंड इफेक्ट जो है आपके व्यूवर सब्सक्राइबर पर एक अच्छा इफेक्ट डालते हैं, जिससे आपके व्यूवर सब्सक्राइबर आपकी वीडियो पे रुकते हैं। साउंड इफेक्ट बहुत ज़रूरी है आपकी वीडियो में। और आज आप लोगों के लिए आपका भाई एक फ्री में वेबसाइट लेके आया है। उस वेबसाइट पे जाके आप लोग फ्री में जो है साउंड इफेक्ट डाउनलोड करके अपनी वीडियो में ऐड करेंगे और अपनी वीडियो की परफॉर्मेंस अच्छी जो है आपको मिल जाएगी। वो कौन सी वेबसाइट है, चलते हैं मोबाइल स्क्रीन पर। कौन सी वेबसाइट है और कहाँ से आप लोगों ने इसको डाउनलोड करना है, क्या तरीकाकार है, चल के मोबाइल स्क्रीन पे आप लोगों को बताता हूँ। लेकिन उससे पहले अपने इस भाई के चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें, ताकि नेक्स्ट इस तरह की बेस्ट इन्फॉर्मेशन आप तक पहुंचते रहें। चलते हैं मोबाइल स्क्रीन पर आ चुके हैं। आप लोग जाएंगे गूगल क्रोम ब्राउजर में। गूगल क्रोम ब्राउजर में सर्च बार में लिखेंगे पिक्साबे, PIXABAY। आप लोगों ने ये फर्स्ट नंबर पे जो है एप्लीकेशन है, इसको ओपन कर लेना है। ये इसका जो है डैशबोर्ड है, फ्रंट पेज है। आप लोगों ने ये होम फोटो वाला जो ऑप्शन है, इसको स्क्रॉल करेंगे तो इधर आप लोगों को साउंड इफेक्ट वाला ऑप्शन मिल जाएगा। इसको आप लोग क्लिक करेंगे तो ये देखें व्यूवर, ये सारे जो हैं आप लोगों को इधर साउंड इफेक्ट जो है मिल जाएंगे। उसके बाद नेक्स्ट आप लोगों को एक और चीज बता दूं, इसमें जो है अलग अलग जो है कैटेगरी में है। ये देखें, ये अलग है, ये अलग है। उसके बाद ये आगे भी देखें, ये जो है ये सब अलग अलग हैं, डिफरेंट डिफरेंट जो है साउंड इफेक्ट हैं। ये देखें बहुत ज्यादा साउंड है। इधर से आप लोग अपनी वीडियो में साउंड जो है लगा के अपनी वीडियो का जो है परफॉर्मेंस अच्छी ले सकते हैं, और ये फ्री में आप लोगों को जो है साउंड इफेक्ट मिलेंगे। अगर आप लोगों को ये वीडियो टिप अच्छी लगी होगी तो आप मेरे चैनल को जरूर सब्सक्राइब करेंगे और बेल आइकन के बटन को जरूर दबाना है, ताकि नेक्स्ट इस तरह की नोटिफिकेशन आप तक पहुंचती रहे। थैंक यू फॉर वॉचिंग। अस्सलाम।